अस्सलाम वालेकुम बॉयज़, मैं हुसैन अली और आज मैं आपके लिए लाया हूँ मैकेनिकल कीबोर्ड्स विद ब्राउन स्विचेस। मोस्ट ऑफ द पीपल आस्क के यार ये ना मुझे नीले स्विचेस वाला कीबोर्ड नहीं चाहिए, मुझे क्लिक साउंड नहीं पसंद है। तो जब मैं बजट कहता हूँ तो वो कहते हैं हमारा 3200-3500 बजट है। तो उसी रेंज में मैं आपके लिए कीबोर्ड्स लाया हूँ। अच्छी बिल्ड क्वालिटी है कीबोर्ड की और कीज़ की क्वालिटी अच्छी है, साउंड भी बड़ी मज़े की है। तो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये है जी कीबोर्ड ग्रेट वॉल का और ये ब्राउन स्विचेस के साथ आता है। मैं भी आपको खोल के दिखाता हूँ। बॉक्स से निकालने के बाद ये कुछ ऐसा लगता है, काफ़ी डिसेंट कीबोर्ड है। और ये माउस भी देख लो, लेक्सिमा G600, मैं खुद पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ, बड़ा मज़े का है। अच्छा जी, कीबोर्ड की अगर बात करें तो ये इसकी साउंड ऐसी है यार, क्या क्रिस्पी साउंड है। और स्विचेस की बात करें तो ये देख लें, ब्राउन स्विचेस के साथ आता है। मेटल बॉडी है बट कंडक्टिव कोट की हुआ है, तो आपको करंट वगैरह नहीं लगेगा। मैं नंगे पाँव ही बैठा हूँ इस वक्त। ओहो लग जाए यार। अच्छा जी, इसके बाद अगर हम बात करें तो इसमें कुछ 5 RGB मोड्स हैं जो कि यहाँ से चेंज होते हैं। ये देखें, ये ब्रीदिंग मोड है, ऐसे कई मोड्स हैं। ठीक है जी, तो जिसको भी लेना हुआ मुझे रब्ता कर लें। जज़ाकल्लाह। अगर आप कीबोर्ड और माउस का कॉम्बो बनाना चाहते हैं तो यार ये दिस माउस इज़ फॉर यू। मतलब यार ये मैं कल से इस पर CSGO खेल रहा हूँ, बड़ा मज़ा आ रहा है। उसकी वजह यह है कि एक तो इसका मैट फिनिश यहाँ से बहुत प्यारा है, एक ये ग्रिप बड़ी प्यारी है और DPI भी मेरे हिसाब से ही है। तो मुझे कोई मसला नहीं हो रहा इस पर गेमिंग करने में। मैं इस पर CSGO खेल रहा हूँ कल से। मेरा अपना माउस था वो मैंने बेच दिया, तो मुझे काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस दे रहा है, तो मैं सजेस्ट रिकमेंड कर सकता हूँ। साथ ब्रेडेड केबल है काफ़ी प्यारी, तो यू कैन कंसिडर दिस वन। कॉम्बो भी कर सकते हैं आप लोग अगर करना चाहे तो। और अगर आपको ये माउस पैड चाहिए तो ये भी मिल जाएगा।